मैं भी एक बोट खरीदने में तो जड़ बैठ जाएगी। कितनी 13.5 लाख रुपए की बोट है, 1.5 लाख का लाइसेंस है। ये बोट हाँ जी बोट। यार ऐसा क्या है भाई? हाँ, ऐसा ही तो कुछ है, ये पानी मशीनरी की है रानी। कुछ? भाई, बस 13 लाख की बोट है। भाई यार बहुत महंगी है ना, ऐसा क्या मटेरियल रहता है? ये मटेरियल ही नहीं रहता, इसका लाइसेंस बहुत महंगा होता है। 8.5 में तो खाली रिन्यू होता है साल में एक बार। हैं? हाँ 20.5 सारा लाख। गवर्नमेंट में जा रहा है पैसा। हाँ 20.5 रुपये का लाइसेंस मेरी जेब में ही चल रहा है अभी। खाली कागज में मोहर है, खाली 20,000 की।